तो दोस्तों मैं आया था अपने कॉलेज और मैं एक रैंप दिखाऊं। यहाँ पे मेरे को ज़बरदस्ती गाड़ी निकालने में मज़ा आता है। इतना वो है ना ये रैंप कि मैं आपको क्या बताऊं। अभी देखना ये गाड़ी कितना टेढ़ा होगा। बहुत स्लोली निकालूंगा मैं यहाँ से। ये देख रहे हो गाड़ी कितना झुक गया है। ये देखो गाड़ी कितना झुक गया है। नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो मैं चढ़ाते हुए भी दिखाऊंगा आप लोग को। ओके।